हाय फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आप सब और आपके कबूतर भी अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में एक ऐसी चीज़ों के बारे में बात करेंगे जो कबूतर के लिए सर्दियों में बहुत ही अच्छा काम करते हैं, और वो चीज़ है लौंग। तो सर्दियों में कबूतर के लिए बीमार होने से या ठंड से बचने के लिए एक इस तरह से काम करता है, और एक इस तरह से अपने कबूतर को देना है, और ये देते वक्त कौन सी गलतियाँ नहीं करनी है वही आज की इस वीडियो में बताएंगे। तो इसके लिए वीडियो को एंड तक देखना बिना स्किप किए, ताकि आप लोगों को सही से पता चले। हाय फ्रेंड्स, मैं हूं वरुण और आप लोग देख रहे हो पिजन वरुण यूट्यूब चैनल। मैं वरुण आप सभी को करता हूं पिजन वरुण यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत। यहाँ पर मिलेगा कबूतर और बर्ड्स की अमेजिंग दुनिया और उनके क्या टिप्स। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले बात करते हैं लॉन्ग कबूतर के लिए कौन कौन सी बीमारी और प्रॉब्लम को ठीक करता है। तो सबसे पहले जो है, अगर आपके कबूतर को ठंड लग गया, या नाक से पानी आ रहा है, या छींक रहा है, तो ये उसमें सबसे बेस्ट है। और दूसरा जो है, अगर कबूतर को गले में कफ जमा है या कबूतर को सांस लेने में तकलीफ हो रहा है, तो ये उसके गले को साफ करता है। और तीसरा जो है, अगर आपका कबूतर सर्दियों में पर फुलाकर कोने में जाके बीमार होकर बैठा रहता है, तो ये उसको अंदर से गर्म करता है और कबूतर को एक्टिव बनाता है। और चौथा जो काम है वो है, अगर कबूतर दाना हजम नहीं कर पा रहा है, तो ये उसके डाइजेशन को भी ठीक करता है। और पांचवा जो काम है, अगर कबूतर सूखने लगता है, तो ये उसके अंदर के इन्फेक्शन को ख़त्म करने में मदद करता है। तो ये कबूतर के लिए लौंग के कुछ 5 काम है। और तो चलो अब बता देता हूँ ये किस तरह से अपने कबूतर को देना है। तो ये कबूतर को देने के लिए बहुत ही आसान तरीका है। वो है, कुछ 3 से 4 लौंग लेना पड़ेगा। तो 3 से 4 लौंग लेकर 1 लीटर पानी में डाल के 5 से 7 मिनट उबालना पड़ेगा। तो 5 से 7 मिनट उबालने के बाद वो जो पानी बनेगा वो ठंडा करके अपने कबूतर को पीने के लिए देना होगा। और ये हफ्ते में एक ही बार दे सकते हो। और एक चीज़ और ध्यान रखना पड़ेगा, वो है, कभी 3-4 से लौंग के ज़्यादा यूज़ मत करना, ठीक है। 3-4 ही लौंग 1 लीटर पानी में यूज़ करना। तो ये क्योंकि लौंग खूब बहुत ही गर्म होता है, तो इसलिए 3-4 से ज़्यादा यूज़ मत करना। क्योंकि ज़्यादा गर्म होगा तो ठीक है, तो डायरिया भी हो सकता है। तो इसलिए ज़्यादा यूज़ मत करना, और हफ्ते में एक ही बार काफ़ी है। तो ये था छोटा सा केयर टिप्स कबूतर के हेल्थ के लिए। और इसी के साथ साथ अपने कबूतर का केज या लॉफ्ट जो है हमेशा साफ सुथरा रखो। खाने के लिए साफ सुथरा खाना और पीने के लिए साफ सुथरा पानी दिया करो। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड कमेंट भी करना। चैनल में नया हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, ताकि मैं जब भी नया वीडियो डालूंगा सबसे पहले नोटिफिकेशन आ जाएगा आप लोग के मोबाइल या कंप्यूटर में। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। सी समथिंग न्यू वीडियो हुई पिजन बोरो। बाय बाय फ्रेंड्स।